देखो भाईजान एक आ बात को होशियार एक की है ठीक है ना 6-6 7-7 महीना की है भाई ठीक है ना प्योर मक्खी की है लान बाद हलो छड़ दो चलो प्योर मक्खी चाहिए तो है ठीक है ना भाई खा लो खा तो जामन दे पा चूद ले खलो दिए नहीं भग दे लगे कुछ बल्ले की जा कुछ लांबा वाली बकरियां बढ़ से नहीं प्योर खट्टी चीनी है ठीक है ठीक है